अस्सलाम वालेकुम। अलवी एस्टेट के प्लेटफॉर्म से मैं हूं तैयब अलवी। इस वक्त मैं मौजूद हूं न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के अर्ली बर्ड ब्लॉक में और अपने ओवरसीज़ क्लाइंट के लिए बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी लेके आया हूं। अर्ली बर्ड ब्लॉक में इस टाइम पे जहां पे तमाम सहूलियात मैसर है, ग्लो पार्क आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं ज़बरदस्त, जिसमें तमाम फ्रूट बैंड्स दस्तियाब हैं। इसके अलावा आप मॉस और इसके अलावा जिम मार्ट तमाम रेडी टू कंस्ट्रक्शन ये ब्लॉक है। इसमें 5 मरले का प्लाट इंतहाई मुनासिब कीमत में सिर्फ़ और सिर्फ आप 24 लाख में ख़रीद सकते हैं। 9 मरले का जो प्लॉट है सिर्फ़ और सिर्फ आप 37 से 38 लाख की रेंज में ख़रीद सकते हैं। 10 मरले का प्लॉट 45 से 47 लाख की रेंज में ख़रीद सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप कनाल का प्लॉट ख़रीदना चाहते हैं वो भी 75 से 70 लाख की रेंज में आप ख़रीद सकते हैं। तो ये बड़ा ज़बरदस्त मौका है उन लोगों के लिए जो कि कैश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में ये बड़ी ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट है। और आज ये प्लॉट ख़रीदें और अपने ख्वाबों का घर इतनी खूबसूरत सोसाइटी में बनाएं। शुक्रिया।